बैठ जाए। कोई संकल्प नहीं। रोज ऐसे बीच बीच में 5 मिनट बिल्कुल अशरीरीपन का अनुभव करते चल, क्योंकि समय आगे बहुत नाजुक आने वाला है। ऐसे टाइम पर
शरीरी बनने का अभ्यास अपने दिनचर्या के प्रमाण अवश्य करते चलो। कंट्रोलिंग आवर सभी आसपास वाले, देश वाले, विदेश वाले बाप दादा भी देख रहे हैं। इस समय सभी का अटेंशन